छोटा बड़ा है जिला दिक्कत है ना वहाँ से दिक्कत था दिक्कत है ना दिक्कत है ना हमारे तरफ करोड़ और सामने से यहाँ सामने से ये पैर ये हाथ और दो भाई पकड़ा हुआ है ना तो दवा चल रहा था इलाज होता और आगे आप मत लीजिए आप मत गिरेंगे नहीं होता है ना अभी कमर कैसा लग रहा है क्या यहाँ बैठिए थोड़ा सा पीछे थोड़ा सा लगा पीछे बस गर्दन यहाँ पे रखिए आइए आइए अंदर दिक्कत नहीं ना अभी देखिए खड़े होके कैसा है किसी गर्दन क्या रखिए कंधे तो नहीं दर्द है नहीं यही दर्द रहता है ये मांस में इसमें वो भी खत्म यहाँ से यहाँ तक ऐसे रहता है ये वाला खत्म हो गया ना कि है नहीं है यहाँ से यहाँ तक है एक बार देखिए इस हाथ गर्दन के पीछे करके ये थे इस साइड में हाँ ऐसे ही वो गर्दन के पीछे हाथ ऐसे रखते हैं ऐसे सीधा रखिए इधर वाला है ना सर खाली सीधा है ये सीधा रहेगा ये हाथ उतार देखिए दर्द है ये वाला देखो ना गर्दन का हाथ दिक्कत नहीं ना ठीक है ना कोनी अंदर सब ऊपर रहेगा कोनी अंदर रहेगा ठीक शरीर ढीला रहेगा ठीक कोनी अंदर रखिए हाथ उठाइए हाथ नीचे कर पूरा नीचे कर सब होता है
में तो बिल्कुल नहीं आता। ये चक्कर पर जो आ रहा था, चक्कर नहीं आता है। सर सर में दर्द सर में दर्द रहता है। अभी है? सर में दर्द रहता है। रात में भी खाता है। बच्चे को सामान वामान दिखता है ना, काम करता है। इधर आ जाइए, इधर दो। अरे दिक्कत नहीं है। देखिए सर कैसा है? ये जो सर में भारीपन था नहीं है। ठीक है ना? खड़ी यहाँ पे ठीक। आराम से चलो। क्या था? चल अंदर चल गया ले यार। आज मम्मी का जा दे। ठीक है। ठीक है। कैसा लग रहा है? सब गर्दन वगैरह, कमर वगैरह? सब कमर में तो दर्द नहीं है। दर्द नहीं है? पैर में कोई दिक्कत? बस यहीं से यहाँ तक जैसे जब दर्द होता है तो यहाँ पता चलता है, कमर में पता चलता है यहाँ और यहाँ। अभी सब ठीक है ना? हाँ अभी ठीक है। कमर वगैरह सब 2-3 बार और आइएगा। लेकिन बनाएंगे तो सही। हाँ